अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ उसका नाम है अ श्योर क्योर फॉर द हिकअप्स। जी बिल्कुल, नाम से आप सही समझे कि ये एक इंग्लिश स्टोरी है, अंग्रेज़ी कहानी। लेकिन आप इस कहानी को ज़्यादा इंजॉय कर सकें और अच्छी तरह समझ सकें, मैं आपको इसी अंग्रेज़ी कहानी का उर्दू तर्जुमा भी करके सुनाऊंगी। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात, ज़रूरी बात, वो ये है कि इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस इंग्लिश स्टोरी, इस अंग्रेज़ी कहानी में दिए गए कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स, मुश्किल अल्फाज के मायने भी मिलेंगे, ताकि अगर आप उनको देखकर याद करना चाहें तो वहाँ से देख के आराम से याद कर सकते हैं। आइए सुनते हैं कहानी। So, my lovely little kids, the story you're going to listen today is A Sure Cure for the Hiccups. Mickey sighed. He had been hiccuping all morning, and it was very hard to paint shutters with the hiccups. Every time Mickey picked up his brush, hic, his body shook and paint flew everywhere. Minnie was passing by and noticed that Mickey looked upset. "What's wrong?" she asked. "Oh, hiya, hic, Minnie," Mickey replied. "It's nothing, hic. I just can't seem, hic, to get rid of these hiccups." मिकी बहुत परेशान था। उसको सुबह से हिचकियों पर हिचकियाँ आ रही थी और इन्हीं हिचकियों की वजह से खिड़की पर रंग करना बेहद मुश्किल हो गया था। वो जैसे ही रंग करने लगता तो हिचकी की वजह से पूरा हिल जाता और रंग उड़कर सब जगह फैल जाता। मिनी करीब से ही गुजर रही थी। उसने मिकी को परेशान बैठा देखा तो पूछा, "क्या हुआ?" मिकी ने कहा, "कुछ भी नहीं। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये हिचकियाँ किस तरह रुकेंगी." Minnie invited Mickey next door. Inside, she poured him a glass of water. "Take a tiny sip," Minnie said. "Then count to 5 and take another sip." Mickey gave it a try, but the hiccups just kept coming. Said Minnie. "Try it with your eyes closed." Mickey closed his eyes and took a sip. 1, 2, 3, 4, hic! मिनी ने मिकी को अपने घर दावत दी, जो कि बिल्कुल बराबर में ही था। मिनी ने एक ग्लास में पानी डाला और मिकी से कहा, "एक छोटा सा घूंट लो, फिर 5 तक गिनती गिनो और फिर एक और घूंट लो।" मिकी ने ऐसे ही किया, लेकिन हिचकियाँ फिर भी आती रहीं। मिनी ने कहा, "दोबारा कोशिश करो, लेकिन इस मर्तबा अपनी आंखें बंद कर कर कोशिश करो।" मिकी ने आंखें बंद की और दोबारा एक घूंट लिया। 1, 2, 3, फिर हिचकी आ गई। Just then, there was a knock at Minnie's door. Daisy had come over for their daily walk. "Yeah, hick, Daisy," said Mickey. "Hick, hick." "Wow," Daisy said, coming inside. "It sounds like you need my tried and true hiccup cure. It may seem silly, but it will take your mind off your hiccups. Just do what I do." अचानक दरवाजे पर एक दस्तक हुई। देखा तो डेज़ी आई थी, क्योंकि डेज़ी और मिनी रोज़ाना चहलकदमी के लिए जाते थे। डेज़ी, मिकी ने कहा। डेज़ी ने कहा, "ओहो, ऐसा लगता है कि तुम्हें मेरे एक आजमाए हुए इलाज की ज़रूरत है, हिचकियों का इलाज। वो लगता तो थोड़ा बेवकूफ़ाना है, लेकिन वो हिचकियों पर से तुम्हारा ध्यान हटा देगा। अब जैसे मैं करती हूँ, ऐसे करो." Daisy stood on her tiptoes. Mickey did too. Daisy told out Minnie's front door. Mickey did too. Daisy did 2 high kicks.
tapped danced down the front walk, spun around once, and took a bow. Mickey wasn't sure he could do all that, but he was willing to try anything. So he high kicked, tap danced, and spun right to Daisy's side. डेजी अपने पंजों पर खड़ी हो गई। मिकी ने भी ऐसा ही किया। डेजी गोल घूम के मिनी के दरवाजे से बाहर निकल गई। मिकी ने भी ऐसा ही किया। डेजी ने दो ऊंची ऊंची लातें मारी और नाचती हुई खड़ी हो गई। मिकी को लगता था कि वो ये सब कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन वो करना चाहता था, तो उसने भी दो ऊंची ऊंची लातें मारी और नाचता हुआ डेजी के बराबर में आकर खड़ा हो गया। Good job, Mickey, said Daisy. How are your hiccups? Mickey's face brightened. Hey, he shouted. I think they are gone. Thanks, Daisy. You are the hic. Mickey frowned. I guess they're not gone after all. Said Daisy. Maybe Donald knows a good cure for hiccups. Let's go ask him. बहुत अच्छे मिकी, डेजी ने कहा। और तुम्हारी हिचकियाँ? मिकी का चेहरा चमक गया और एकदम चिल्लाया, मुझे लगता है कि वो चली गई। शुक्रिया डेजी, तुम बहुत मुझे लगता है कि वो नहीं गई। डेजी ने कहा, मुझे लगता है कि इसका अच्छा इलाज डोनाल्ड के पास होगा। चलो आओ उससे पूछते हैं। The three friends set out to find Donald, but Minnie and Daisy were much faster than Mickey. When he arrived at Donald's house, they were waiting by the front door. Where's Donald? Mickey asked. तीनों दोस्त डोनाल्ड को ढूंढने के लिए निकल गए। मिनी और डेजी क्योंकि मिकी से थोड़ा तेज चल रही थी, तो वो दोनों पहले पहुंच गईं। जब मिकी डोनाल्ड के दरवाजे पे पहुंचा तो वो दोनों वहां खड़ी उसका इंतज़ार कर रही थी। मिकी ने पूछा, डोनाल्ड कहाँ है? बिफोर डेजी कुड आंसर, डोनाल्ड जंप्ड आउट एट मिकी। हा! मिकी cried. Sorry, Mickey, Donald said. Daisy and Minnie said, You have the hiccups? I thought maybe I could scare them away. Minnie, Daisy, and Donald watched Mickey closely. Did it work? Minnie asked, but Mickey just hiccuped again. Oh, phooey, Donald said. इससे पहले कि डेजी कोई जवाब देती, डोनाल्ड ने अचानक आके मिकी को डरा दिया और डर के मारे मिकी चीखा, आ! डोनाल्ड ने कहा, मुझे माफ़ कर दो मिकी, डेजी और मिनी ने मुझे बताया कि तुम्हें हिचकियाँ आ रही हैं। मुझे लगा कि मैं उनको डरा कर भगा सकता हूँ। मिनी, डेजी और डोनाल्ड मिकी को देखते रहे। फिर मिनी ने पूछा, क्या इसने काम किया? लेकिन मिकी को इतनी देर में दोबारा हिचकी आ गई। डोनाल्ड ने कहा, Mickey tried everything he could think of to get rid of his hiccups. He stood on his head while saying the alphabets backward. Hic! He held his nose and whistled a tune while hopping on one foot. Hic! मिकी ने सब कुछ आजमा कर देख लिया, लेकिन ये हिचकियाँ ख़त्म नहीं हुई। वो खड़ा हुआ अपने सर के बल और उल्टी हुरूफ़े तहज्जी भी पढ़ ली। उसने अपनी नाक पकड़ी, सीटी बजाई और एक पाँव पर कूदा भी। He skipped rope and sang, My name is Mickey. Hic! I have a friend named Minnie. Hic! And I like mints. Hic! Hic! उसने रस्सी कूदी और गाना भी गाया। मेरा नाम मिकी है, मेरी दोस्त मिनी है, और मुझे पुदीना भी पसंद है। Mickey sat down in Donald's hammock and mocked.
He was starting to feel like he would never get rid of his hiccups. It's no use, he said to his friends. I think my hiccups are here to stay. Daisy led Minnie and Donald to the side of the yard. The three of them whispered to one another for several minutes. They had to find a way to help Mickey. Finally, Donald rushed inside and returned with a large sack. मिकी परेशान होकर डोनाल्ड के झूले में बैठ गया। उसको लगने लगा अब मेरी जान इन हिचकियों से नहीं छूटेगी। उसने अपने दोस्तों से कहा, ये सब कुछ बेकार है। मुझे लगता है कि ये हिचकियाँ अब यहीं रहेंगी। डेज़ी ने मिनी और डोनाल्ड को एक कोने पर बुलाया। तीनों बहुत देर खुसर फुसर करके बातें करते रहे। वो तीनों किसी भी तरह मिकी की मदद करना चाहते थे। आखिरकार डोनाल्ड को एक तरीका समझ आया। वो जल्दी से अंदर भागा और बाहर आया एक बड़े से थैले के साथ। Donald reached into the sack and pulled out some blocks. Concentrating hard, he balanced 3 of them on his bill. Next, Minnie and Daisy pulled 2 hoops out of the sack. They hung one on each of Donald's arm, and he began to twirl them. Okay, Mickey, Donald said. Now you try. Donald गया थैली के अंदर और बाहर निकल के लाया कुछ छोटी छोटी सी ईंटें। बहुत तवज्जो के साथ उसने 3 ईंटें अपनी चोंच के ऊपर खड़ी कर लीं। उसके बाद मिनी और डेज़ी ने 2 बड़े बड़े छल्ले उस थैले में से निकाले और एक छल्ला उसके एक हाथ में और दूसरा दूसरे हाथ में डाल दिया और फिर डोनाल्ड ने उन छल्लों को अपने हाथ में घुमाना शुरू किया। चलो मिकी, अब तुम कोशिश करो, डोनाल्ड ने कहा। Mickey wanted to try, but all he could do was laugh. I am sorry, Donald, he said between giggles. You just look so silly. Silly, Donald said crossly. You call this silly? Mickey just laughed harder. मिकी ये करना तो चाहता था, लेकिन वो कर नहीं पा रहा था क्योंकि वो तो ज़ोर ज़ोर से हंस रहा था डोनाल्ड को देखकर। उसने डोनाल्ड से कहा, मुझे माफ़ कर दो डोनाल्ड, लेकिन तुम बहुत बेवकूफ़ लग रहे हो। डोनाल्ड ने गुस्से से कहा, बेवकूफ़? तुम इसको बेवकूफ़ी कहते हो? मिकी और ज़ोर ज़ोर से हंसा। When he finally stopped laughing, Mickey realized something. His hiccups were gone. He and his friends waited and waited, but not another hiccup came. I did it, Donald cried. I cured Mickey. You sure did, Donald, Mickey said. I guess laughter really is the best medicine for hiccups. आखिरकार जब मिकी का हंसना बंद हुआ तो उसने एक बात पे गौर किया। और बात क्या थी कि उसकी हिचकियाँ जा चुकी थी। उसके दोस्तों ने और उसने इंतज़ार किया, बहुत इंतज़ार किया और इंतज़ार किया, लेकिन एक भी हिचकी दोबारा नहीं आई। डोनाल्ड खुशी से चिल्लाया, मैंने कर दिखाया, मैंने मिकी का इलाज कर दिया। मिकी ने कहा, हाँ बिल्कुल डोनाल्ड, तुमने कर दिखाया। फिर मिकी ने कहा, मुझे लगता है कि हंसना ही सबसे अच्छी दवा है हिचकियों के लिए। उम्मीद है प्यारे बच्चों आपको आज की कहानी बहुत अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ आपसे एक नई प्यारी छोटी सी कहानी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।